तो जूम 125 में एक मेजर प्रॉब्लम आया था, मेजर प्रॉब्लम नहीं बोल सकते, एक छोटा प्रॉब्लम आया था, लेकिन सभी स्कूटर में आया था लगभग। तो किसी को ये प्रॉब्लम अभी तक पता नहीं था और यूट्यूब में भी मैंने सर्च किया तो इसका सोल्यूशन नहीं था, लेकिन मुझे ये सोल्यूशन मिल गया क्योंकि एक आवाज़ आ रहा था। तो आवाज़ आ रहा था किधर से, नीचे व्हील के पास से, रेयर व्हील के पास से, लेकिन किसी को सोल्यूशन नहीं मालूम था। लेकिन मैंने जब देखा, एक मैकेनिक को बोला, लोकल मैकेनिक, साउंड का मेन जड़ था ये जो डबल स्टैंड का नट है, यहाँ पे जो जॉइंट है, तो जॉइंट का ये पार्ट से आ रहा था, ये चीज़ हिल रहा था। लेकिन अंदर की तरफ से आप लोग ऊपर थोड़ा देख सकते हैं, ऊपर देख सकते हैं मैंने एक ब्लैक टेप चिपका दिया है। तो अंदर की तरफ एक क्लियर का ब्लैक टेप चिपका दिया है ताकि ये वाइब्रेट ना करे। तो यही सोल्यूशन था इस चीज़ का।